મેડી મિત્રા એનજીઓ દ્વારા સર્વાઇકલ કેન્સર સામે શરૂ કરાયેલી ઝુંબેશની વાપીમાં વ્યાપક અસર જોવા મળી રહી છે મેડી મિત્રા દ્વારા સ્વલિખિત શેરી નાટક શિલ્ડમાં મોટી સંખ્યામાં લોકોની ભાગીદારી એ દર્શાવે છે કે આજની મહિલા અને યુવા પેઢી પોતાની અને પોતાના પરિવારની સુરક્ષા માટે હવે જાગૃત બની રહી છે કેબીએસ કોલેજ વાપી ખાતે મેડી મિત્ર સિલ્ડનું વિશેષ પ્રદર્શન યોજવામાં આવ્યું હતું જ્યાં કોલેજના વિદ્યાર્થીઓએ આ શેરી નાટક અને તેમની જિજ્ઞાસાઓને અન્વેષણ કરવા માટે મેડી મિત્ર ટીમને આમંત્રણ પાઠવ્યું હતું મેડી મિત્રા વતી હેમા બોથરા પૂનમ ધૂત મુસ્કાન બોથરા રાખી બોહરા કુસુમ શેઠિયા શિવાંગી જૈન પ્રિયા જૈન રજની જૈન નીલમ ઓઝા ચંચલ ચૌહાણ અને અન્ય સભ્યોએ વાપીની કેબીએસ કોલેજની વિદ્યાર્થીનીઓને ગંભીરતાથી માહિતગાર કર્યા હતા સર્વાઈકલ કેન્સરથી વાકેફ પણ કર્યા હતા મેડી મિત્ર ટીમના અને કુસુમ શેઠિયાએ વિદ્યાર્થીઓના વિવિધ પ્રશ્નોના જવાબ પણ આપ્યા હતા રાખી બોહરાએ જણાવ્યું કે સર્વાઇકલ કેન્સરથી રસીકરણ માટેની નિર્ણાયક ઉંમર નવ થી છવ્વીસ વર્ષની વચ્ચે છે અને દરેક વ્યક્તિ આ રસીકરણ લેવું જરૂરી છે કારણ કે પરિવારની સમૃદ્ધિ માટે સ્ત્રી સ્વસ્થ રહે તે પણ જરૂરી છે યુવા મેદ મિત્ર શિવાંગી જૈન કાર્યક્ષમ રીતે મંચનું સંચાલન કરતા આ અભિયાનને ભાવિ પેઢી પરિવાર અને દેશના નિર્માતાઓ માટે દૂરગામી પહેલ ગણાવી હતી જો કે આપણે ઉજ્જવળ ભારતનું નિર્માણ કરવું હોય અને આવનારી પેઢીને કંઈક આપવું હોય તો આપણે તેમને સ્વાસ્થ્યની ભેટ આપવી પડશે પૂનમ ધૂતે જણાવ્યું કે મેડી મિત્ર મોટા પાયે રસીકરણ કેમ્પનું આયોજન કરી રહી છે જેમાં ખૂબ જ રાહત દરે રસીકરણ આપવામાં આવી રહ્યું છે પ્રથમ કેમ્પ ઓગણત્રીસ સપ્ટેમ્બર બે રવિવારના રોજ વાપીની અગ્રણી ગ્રીન્સ સોસાયટીના ક્લબ હાઉસ ખાતે યોજવામાં આવશે જેમાં પંદરથી છવ્વીસ વર્ષની વયની કિશોરીઓ પૂર્વ નોંધણી દ્વારા રસી મેળવી શકશે મેડી મિત્ર ટીમનો આ પ્રયાસ અત્યંત પ્રશંસનીય છે मेड़ी मित्र शील्ड द्वारा लोग उत्साह बतावी रहा है स्पष्ट करे की मेड़ी मित्र उद्देश्य संपूर्ण रीते सफल रही थे। जो शुरुआत में छोटे छोटे लक्षणों ऐसी सामने आती है यदि हम लक्षणों की ओर ध्यान नहीं देंगे तो यह बीमारी जानलेवा साबित हो सकती है सर्विकल कैंसर महिलाओं की मृत्यु का दूसरा प्रमुख कारण है आइए देखते हैं कमला के साथ आगे क्या होता है भाभी ओ भाभी इधर आएगी हाँ बोलो सुनीता ये अचार की बढ़िया रख देंगी हाँ हाँ क्यों नहीं अरे क्या हुआ क्या हुआ जी मैंने कहा था ना क्या क्या हुआ क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ डॉक्टर को ले जाओ तो देखा आपने कैसे आज भी इन बात अरे क्या हुआ कैसे आना हुआ मैडम जी भाभी को दो तीन महीनों से वाई डिस्चार्ज हो रहा है और बीच बीच में फोन भी आ रहा है सिस्टर कमला को टेस्टिंग के लिए ले जाओ डॉक्टर टेस्टिंग के बाद कमला तुम्हारी टेस्टिंग की रिपोर्ट आ गई है उसके अनुसार तुम्हें महिलाओं वाली गंभीर समस्या है कहा हुआ मैडम जी तुम्हें गर्भाशय के मुख के कैंसर की फर्स्ट स्टेज आई है कैंसर कैंसर हो डॉक्टर जी हमारे जी को भी बहुत आ, वो तो ऊपर ही चले गए हमारी कमला ठीक तो हो जाएगी ना मैडम जी हमको तो कुछ हो गया तो हमारे बच्चों का क्या होगा चिंता की कोई बात नहीं है आप लोग कमला को एकदम सही समय पर लेके आए हो सर्विकल कैंसर जो गर्भाशय के मुख का कैंसर है गर्भाशय के नीचे का हिस्सा जिसे सर्विक्स कहते हैं उसे प्रभावित करता है इसका मुख्य कारण एच पी वी ह्यूमन पैपिलोमा वायरस है यदि इस बीमारी का उपाय सही समय पर न करवाया जाए तो ये कैंसर का रूप धारण कर सकता है कमला तुम्हारे बेटियां हैं हाँ मैडम जी कितनी बेटिया दो क्या उम्र है उनकी? छोटी वाली की आठ वर्ष और बड़ी वाली की अठारह वर्ष बड़ी बेटिया की शादी हुई है नहीं मैडम जी अभी तक तो नहीं तो ये एकदम सही समय है यदि हम सेक्सुअली एंगेज होने से पहले ये टीकाकरण करवा लेते हैं तो इसका बहुत ज्यादा अच्छा प्रभाव है तो आइए जानते हैं सर्विकल कैंसर होने के कारण लक्षण और बचाव के उपाय पहला कारण कम उम्र में शादी होना ज्यादा बच्चों का होना और एक से अधिक लोगों के साथ शारीरिक संबंध बनाना दूसरा कारण धूम्रपान करना जिससे इम्यूनिटी वीक होना और पर्सनल हाइजीन का ख्याल न रखना पहला लक्षण की साइकिल के मिट में ब्लड का आना और मेनोपोज होने के बाद भी ब्लड होते रहना दूसरा लक्षण पेट के निचले हिस्से में अत्यधिक दर्द होना शारीरिक संबंध के बाद ब्लड आना और योनि में से बदबूदार श्राव का होना बचाव के उपाय सही समय पे जांच करवाना कौन सी जांच कैसी जांच।, जांच कौन सी जांच, जांच।, कौन सी जांच।, जांच।, कौन सी जांच टैक्स फियर की जान जो कि 21 वर्ष की आयु से लेकर पैंसठ वर्ष की आयु तक हर तीन वर्ष के अंतराल में हमें करवानी चाहिए यह जान सरकारी अस्पतालों में भी आसानी से उपलब्ध हो जाती है दूसरा बचाव का उपाय टीकाकरण उपा तो सर्वाइकल कैंसर के, के लिए टीकाकरण कराया जाता है कैसा टीका? एचपीवी का टीका जो किशोरियों को 9 से 14 वर्ष की उम्र में दो डोज और 15 और 15 से अधिक की उम्र में तीन डोज लगाया जाता है तीसरा उपाय महिलाओं को अपनी पर्सनल आइजिंग पे ध्यान देना चाहिए ड्रग्स एंड स्मोकिंग के सेवन से बचना चाहिए शादी के बाद भी टीका ले सकते हैं लेकिन अगर आपने समझो एक दोस्त पहले ले लिया है और उसके बाद आपकी शादी हो जाती है तो बच्चे पे दो दोस्त बाद में ले सकते हो मैडम जी मेरे वो बच्चे के बारे में सोच रही है तो क्या वो भी टीका लगवा सकती है नहीं अगर हम बच्चे के लिए प्लान कर रहे हैं तो ये टीका हम नहीं लेंगे ले। मैडम जी ये पीरियड्स में भी ले सकते हैं हाँ कोई परेशानी नहीं है पीरियड्स में टीका लगवाया जा सकता है मेरी बेटी प्रेगनेंट है तो क्या वो ये टीका ले सकती है नहीं प्रेग्नेंट लेडीज टीका नहीं लगवाएंगी बच्चा होने के दो वीक के बाद टीका लगवा सकते हैं मैडम जी अगर बीमार हो जाए तो भी ये टीका लगवा सकते हैं अगर किसी को बुखार है जुकाम है किसी तरह की एलर्जी है